अगर आपका लैपटॉप चालू नहीं हो रहा है तो इसके कई कारण हो सकते हैं, जिनमें 10 मुख्य कारण होते हैं। पावर सप्लाई से जुड़ी समस्या हो सकता है लैपटॉप का बैटरी या चार्जर ठीक से काम नहीं कर रहा हो, जिससे लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है। इसके लिए चार्जर और बैटरी की स्थिति जांचें, सुनिश्चित करें कि चार्जर सही तरीके से प्लग इन हो। लैपटॉप को केवल चार्जर से कनेक्ट करके देखें, बिना बैटरी के। अगर लैपटॉप चालू हो जाता है तो बैटरी में समस्या हो सकती है। पावर केबल और एडेप्टर की जांच करें, कहीं इनमें कोई फिजिकल डैमेज तो नहीं है। कनेक्शन पावर बटन की समस्या हो सकता है लैपटॉप का पावर बटन काम नहीं कर रहा हो। इसके लिए पावर बटन को दबाने से पहले लैपटॉप को पावर स्रोत से कनेक्ट करें और फिर बटन को दबाकर देखें। अगर बटन में फिजिकल समस्या है तो इसे रिपेयर कराना होगा। हार्डवेयर से संबंधित समस्या हो सकता है मदरबोर्ड, रैम, हार्ड डिस्क या अन्य किसी हार्डवेयर के फेल होने की वजह से लैपटॉप चालू नहीं हो रहा है। इसके लिए अगर पॉसिबल है तो आप लैपटॉप के रैम को निकालकर फिर से डालें। कभी कभी रैम का ठीक से कनेक्ट न होना भी समस्या उत्पन्न करता है। अगर संभव हो तो दूसरा रैम स्टिक या हार्ड डिस्क लगाकर देख सकते हैं कि समस्या क्यों है। सिस्टम ओएस क्रैश या सॉफ्टवेयर इशू अगर ऑपरेटिंग सिस्टम क्रैश हो गया है या कोई सॉफ्टवेयर संबंधित समस्या है तो लैपटॉप बूट नहीं होगा। इसके लिए लैपटॉप को सेफ मोड में बूट करने की कोशिश करें। अगर सेफ मोड में बूट हो जाता है तो आप सॉफ्टवेयर या ड्राइवर को अपडेट या रिस्टोर कर सकते हैं। अगर समस्या बनी रहती है तो विंडोज़ को रीइंस्टॉल करना एक विकल्प हो सकता है। अगर समस्या फिर भी बनी रहती है तो विंडोज़ को आप रीइंस्टॉल करके देख सकते हैं। ओवरहीटिंग की समस्या लैपटॉप का ओवरहीट होना, जिससे सिस्टम अपने आप शटडाउन हो जाता है या चालू नहीं होता है। इसके लिए लैपटॉप को एक ठंडी जगह पर रखें और फैन या कूलिंग पैड का इस्तेमाल करें। लैपटॉप की कूलिंग फैन की सफाई करें, क्योंकि धूल और गंदगी जमा हो सकती है। बायोस यूईएफआई सेटिंग की समस्या बायोस या यूईएफआई फर्मवेयर की कोई समस्या होने के कारण लैपटॉप बूट नहीं होता है। इसके लिए लैपटॉप को पावर ऑन करते समय बायोस यूईएफआई सेटिंग्स में जाएं। आमतौर पर F2 या डिलीट बटन दबाकर और फिर लोड डिफ़ॉल्ट सेटिंग या रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का विकल्प चुनें। डिस्प्ले से संबंधित समस्या लैपटॉप चालू होता है लेकिन स्क्रीन पर कुछ दिखाई नहीं देता है तो लैपटॉप को किसी बाहरी मॉनिटर से कनेक्ट करके देखें। अगर बाहरी मॉनिटर पर डिस्प्ले दिखाई देता है तो समस्या स्क्रीन या ग्राफिक्स कार्ड में हो सकती है। स्क्रीन के बैकलाइट की जांच करें। अगर बैकलाइट खराब हो गई है तो स्क्रीन को बदलने की आवश्यकता हो सकती है। शॉर्ट सर्किट या पावर फ्लक्चुएशन या शॉर्ट सर्किट की वजह से लैपटॉप का पावर सर्किट खराब हो सकता है। इसके लिए लैपटॉप को पावर स्रोत से हटाकर कुछ मिनटों तक छोड़ दें और फिर से कनेक्ट करके देखें। सॉकेट और चार्जिंग पोर्ट की जांच करें। मदरबोर्ड या प्रोसेसर की समस्या मदरबोर्ड या प्रोसेसर में कोई गंभीर समस्या हो तो लैपटॉप नहीं चलेगा। अगर अन्य सभी उपायों से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है तो आपको लैपटॉप के मदरबोर्ड या प्रोसेसर की जांच के लिए किसी रिपेयरिंग वाले या विशेषज्ञ को दिखाना होगा। लैपटॉप की एज अगर लैपटॉप पुराना हो गया है तो कुछ हार्डवेयर पार्ट्स विफल हो सकते हैं। लैपटॉप की एज को देखते हुए उसकी मरम्मत या रिपेयर का विचार करें। अगर लैपटॉप बहुत पुराना है तो आप नया लैपटॉप भी खरीद सकते हैं। अगर आपका लैपटॉप चालू नहीं हो रहा है तो सबसे पहले आपको पावर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की समस्याओं को जांचने की जरूरत है। अगर समस्या खुद से हल नहीं हो रही है तो एक पेशेवर रिपेयरिंग विशेषज्ञ की मदद लेना सबसे अच्छा रहेगा।